भाई साहब, यह इंडिया की टॉप 3 ऐसी ट्रैक्टर कंपनी जो इंडिया में सबसे ज्यादा ट्रैक्टर बेचती है, और इनमें से लास्ट वाली कंपनी की ट्रैक्टर तो पक्का आपके घर में भी होगी, और मैं ये लिख कर दे सकता हूँ, तो बिल्कुल मिस ना करें। नंबर 1 पर आती है सोनालिका। इनके ट्रैक्टर हमारे किसान भाई कुछ ज्यादा ही पसंद करते हैं, जिसकी वजह से सोनालिका कंपनी ने साल 2022-23 में अपने पूरे 1,16,000 ट्रैक्टर इंडिया में बेचे हैं। अभी नंबर 2 पर आती है टैफे कंपनी। कंफ्यूज मत हो, यह वही कंपनी है जिसके अंदर मैसी फर्गुसन और आइसर कंपनी आती है, और इसी टैफे कंपनी ने साल 2022-23 में अपने 1,27,000 ट्रैक्टर पूरे इंडिया में बेचे हैं। अब लास्ट वाले सबसे पावरफुल ट्रैक्टर को जानने से पहले अगर आप भी बजरंगबली के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करके हमें फॉलो जरूर करेंगे और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखे। फाइनली लास्ट नंबर 1 पर आता है महिंद्रा, जो हर किसान भाई की पहली मतलब सबसे पहली पसंद है। तभी तो महिंद्रा कंपनी ने साल 2022-23 में अपने पूरे 4 लाख ट्रैक्टर पूरे इंडिया में बेच दिए हैं। लव यू।